तो फ्रेंड्स आज हमारे पास गैरेज में आई हुई है बजाज पल्सर NS 160 मॉडल। तो यहाँ पे आप लोग को जो है प्रॉब्लम बता देते हैं। सबसे पहले तो कस्टमर बोल रहा था कि बहुत ज़्यादा आवाज़ कर रहा है इंजन और पिकअप नहीं ले रहा है, मतलब स्पीड नहीं पकड़ रहा है बाइक। तो हमने फटाफट किया पूरा इंजन को जो है बाहर निकल लिया सबसे पहले, क्योंकि NS मॉडल का आप लोग जो अगर टाइमिंग चेन का क्लच प्लेट का काम करेंगे तो चेचिस में लगा हुआ काम जो है दिक्कत होता है थोड़ा। तो हमने पूरा इंजन को बाहर निकल लिया। सबसे पहले आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे जो नया टाइमिंग चेन है बजाज कंपनी का ओरिजिनल, और पुराना देख सकते हैं कितना ज़्यादा ख़राब हो चुका है, इसी के वजह से आवाज़ हो रहा था। और दूसरा कारण जो है फ्रेंड्स, मतलब स्पीड नहीं पकड़ रहा था, तो उसके वजह से देख सकते हैं फ्रेंड्स हाफ सेंटर प्रेशर प्लेट क्लच प्लेट पूरी तरीके से ख़राब हो चुका है, मतलब थोड़ा सा भी कुछ नहीं बचा है इसमें। तो यहाँ पे देख सकते हैं हाफ भी एकदम, सेंटर भी एकदम ख़राब हो चुका है, बहुत ज़्यादा कट चुका है, मतलब इतना ज़्यादा कट चुका है कि ये जो है गड्ढा गड्ढा बन गया है हाफ और सेंटर में। और क्लच प्लेट देख सकते हैं, क्लच प्लेट का हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, प्रेशर प्लेट एकदम ख़राब हो चुका है, बैंड हो चुका है, मतलब थोड़ा बहुत बैंड भी हो चुका है, क्योंकि बहुत ज़्यादा ये चल चुका है, इसलिए इसी के वजह से ऐसा हुआ है। तो आप लोग देख सकते हैं कारण किस कारण से ऐसा हो रहा था, तो आप लोग ऐसा गलती मत करना। और गाइस यहाँ पे आप लोग को सबसे पहले टाइमिंग दिखा देते हैं कि टाइमिंग कैसे सेटिंग करें, और बैलेंसर गियर को कैसे फिटिंग करें, कैसे सेटिंग करें, उसका भी एक टाइमिंग होता है। तो आप लोग को सबसे पहले टी देखना है, जब टी फॉर टॉप, मतलब पिस्टन को TDC सेंटर पे करके आप लोग को, तो आप लोग सबसे पहले आप लोग पिस्टन को देखिए कि पिस्टन जो है हेड के ऊपर है कि नहीं, मतलब TDC सेंटर पे है कि नहीं, टॉप डेड सेंटर। तो यहाँ पे देख सकते हैं पेचकस की मदद से आप लोग को दिखाया, और यहाँ पे आप लोग को देख सकते हैं पिस्टन भी आप लोग को नज़र आ रहा होगा, तो वाइट करके। तो पिस्टन जो फ्रेंड्स है, पिस्टन टॉप डेड सेंटर पे है, पेचकस की मदद से भी पता चल रहा है। और गाइस सबसे पहले हम लोग पिस्टन देख लिया, अभी मेक श्योर हो चुका हूँ कि हाँ पिस्टन टॉप डेड सेंटर पे है। और यहाँ पे देख सकते हैं जो पिनियम है उसको भी हम लोग जो है टी और ऊपर एक निशान बना हुआ है उसके साथ इसको अलाइन कर लिया है एकदम। और यहाँ पे देख सकते हैं बैलेंसर को भी हमने जो मेन स्पॉकेट है उसके साथ अलाइन कर लिया है। तो देख सकते हैं अभी टाइमिंग हमारा एकदम ओके है। यहाँ पे देख सकते हैं ये टी जो है ऊपर रहना चाहिए, टाइमिंग स्पॉकेट का टी जो ऊपर रहना चाहिए, और गियर जो है फ्रेंड्स सेटिंग होना चाहिए। तो एकदम हमारा टाइमिंग जो है ओके है। तो गाइस अब हम क्या करेंगे, बाकी सब फिटिंग करेंगे, जैसे हाउसिंग वगैरह, पिनियम वगैरह, और ऑयल पंप का जो है ऑयल पंप भी फिटिंग करेंगे। तो ये जो है सिंपल बात है, कोई बात नहीं, आप लोग आराम से इसको फिटिंग कर सकते हैं, जैसे आप लोग खोले थे वैसे भी लगाना है। तो आप लोग देख सकते हैं फ्रेंड्स यहाँ पे जो हमने वाशर बूश वगैरह सब कुछ लगा दिया है। अभी हाउसिंग लगाएंगे, तो हाउसिंग को जो फ्रेंड्स यहाँ पे जो है एक सीजर गियर होता है उसके साथ इसको अलाइन करना है, क्योंकि फ्रेंड्स ये सीजर गियर जो है फ्रेंड्स ये करंट से पावर लेता है और उसके बाद क्या करता है कि हाउसिंग में ट्रांसफ़र कर देता है, फिर जो है हाउसिंग बाकी सब क्लच प्लेट गियर बॉक्स में ट्रांसफ़र करता है पावर। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑयल पंप भी हम लोग लगा देंगे और उसी सीजर गियर के साथ जो है फ्रेंड्स अटैचमेंट करेंगे ताकि वो एक साथ। और गाइस किक साइड भी फिटिंग कर लेना है, बस एकदम ओके हो चुका है। अभी जो फ्रेंड्स हम लोग फिटिंग करेंगे फिर इंजन को चालू करेंगे। तो गाइस नेक्स्ट वीडियो के लिए आप लोग कमेंट बॉक्स में जरूर बताना, और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। थैंक्स फॉर वॉचिंग।